Hyundai i10 का ECM है ये M17.9.11। और इसके अंदर प्रॉब्लम था कि इग्निशन कॉइल 2 और 3 नंबर काम नहीं कर रहा था। तो गाड़ी के ऊपर मैंने चेक किया तो 2 और 3 का कॉइल अलग रहता है और 1 और 4 का अलग रहता है। 2 और 3 नंबर जो कॉइल थी वो पूरी मेल्ट हो गई थी, मतलब जल गई थी पूरी और साथ में फूक गई थी। तो बाद में मैंने ECM खोला और मुझे जो प्रॉब्लम मिला है वो आपके साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पे देखेंगे तो इसका जो प्रिंट है ये उखड़ गया था। तो इसको मैंने सोल्डरिंग किया है, जम किया है ये। तो इसके वजह से ही प्रॉब्लम आया था कि 2 और 3 नंबर इग्निशन कॉइल काम नहीं कर रहा था।